आप लोगों ने बचपन में ब्रांडी का सेवन तो किया ही होगा। आप में से अधिकांश लोग बचपन के शराबी हैं, उसके बाद तो नहीं पियोगे, लेकिन बचपन में ज़रूर पियोगे एक दो बार। बाद में पी है ब्रांडी? पी है? कैसी लगती है? खांसी की दवाई, हाँ उसमें भी तो नशा होता है, ठीक ठाक होता है। लोग नाम पे जाते हैं, लोग कहते हैं बियर मत पियो खराब होती है। बियर में 6%, खांसी की दवाई में 40% अल्कोहल होता है। समझदार लोग बियर नहीं पीते, खांसी की दवाई लाते हैं, फेंसिडिल, नीट फेंसिडिल पी लेते हैं और फिर ऐसे ऐसे झूमते हुए चलते हैं, कोरेक्स पी के, आयोडेक्स खा लेते हैं कई लोग तो। पता है आपको, मजाक नहीं कर रहा हूँ, सच में। आयोडेक्स को ब्रेड पे लगा के खा, अरे सच कह रहा हूँ मैं। ये नहीं कह रहा कि आप ट्राई करके देखें, लेकिन कई लोग ऐसा करते हैं। उनको उसमें हाँ वाइटनर है, उसको यूज़ करते हैं। अल्कोहल चाहिए किसी न किसी रूप में मिल जाता है।